एक दिन अमीर पाकिस्तानी ट्रक की मालकिन जब इंडिया के पुराने ट्रक को देखती हैं तो जोर जोर से हंसकर उसका मजाक उड़ाने लगती हैं। ये सब देखकर इंडियन लड़की को बहुत गुस्सा आता है। वो उसके पास जाती है और कहती है, मजाक मत उड़ाओ, अगर हिम्मत है तो ट्रक रेस का कंपटीशन करो। पाकिस्तानी लड़की चैलेंज एक्सेप्ट कर लेती है। इंडियन लड़की वहां से चली जाती है, अपने ट्रक को गैराज में ले जाकर उसे रिपेयर करने लगती है और उस पर इंडियन फ्लैग भी पेंट करती है। कुछ ही दिनों में खटारा ट्रक हाईटेक ट्रक बन जाता है और चैलेंज का दिन भी आ जाता है। दोनों लड़कियां आमने सामने होती हैं। रेस स्टार्ट हो जाती है। दोनों ट्रक अपनी पूरी रफ्तार में दौड़ते हैं। कभी इंडियन ट्रक आगे होता है तो इंडियन लोग शोर मचाते हैं, इंडियन ट्रक चैंपियन बनेगा। कभी पाकिस्तानी ट्रक आगे होता है तो पाकिस्तान कहते हैं पाकिस्तानी ट्रक ही जीतेगा। दोनों ट्रक एक साथ फिनिशिंग लाइन पर पहुंच जाते हैं। अब विनर का फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान को जीताने वाले कमेंट करें और इंडिया को जीताने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें। आज पता चल जाएगा कौन जीतेगा, इंडिया या पाकिस्तान।